मॉर्निंग, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। सो आज हम एक ब्यूटीफुल से प्लेस पे पहुंच गए गाइस। ये रहा हमारा वो गाइस जहाँ पे खजूर हैं शायद। खजूर मिले जब ये पकते हैं ना गाइस, खाने के लिए बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। ये साथ में रहा इसका पेड़ गाइस, ये वाला है इसका। काफ़ी ज़्यादा फ्रूट लगे हैं गाइस इसमें। मतलब गाइस काफ़ी ज़्यादा हाइट पे आया हुआ है। हाइट जो यहाँ पे माउंटेन है ना, काफ़ी ज़्यादा हाइट पे हैं ये। तो उससे हम वहाँ पे पहुँचे भाई, कब से चले हुए, 1 घंटे से चले हुए हैं। तो अब जाके पहुँचे हुए हैं यहाँ पे। और मौसम काफ़ी ज़्यादा गर्म है यहाँ पे, क्योंकि हमारे नीचे भाई ठंड ठंड लग रही है आज सुबह की बार। तो अभी तो भाई काफ़ी ज़्यादा गर्म है यहाँ पे। और हम थोड़ी देर ऐसे निकले थे, अभी पहुँचे। तो चलिए ले चलता हूँ आपको, तो दिखाता हूँ यहाँ के ऐसे रोड्स हैं यहाँ पे। ऑफ रोड है पूरी, गाड़ी हमने ऊपर खड़ी कर दी है वहाँ पे, ताकि ऑफ रोड है गाइस यहाँ पे पूरा। भाई नेचर वाइब चेक कर सकते हैं आप, बहुत ही ज़्यादा अल्टीमेट है यहाँ पे। और ये रोड आ गए सामने, नीचे पंडोह सांभर वाली साइड को निकल जाता है नीचे पंडोह में। तो हम ऐसे आए थे थोड़ी देर नीचे घूमने के लिए निकल रहे हैं यहाँ से वापस। भाई बचपन में किस किस ने ये वाली चीज़ खाई हुई है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना गाइस। बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। काफ़ी ज़्यादा खा लिया गाइस, हम निकलते हैं यहाँ से गाड़ी के पास। चलिए।